अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सफ़ा मक्का EFI ऑटो इलेक्ट्रिशियन ट्रेनिंग चैनल में तमाम दोस्तों को खुशामदीद। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। आज जो गाड़ी है मेरे पास निसान पेट्रोल प्लैटिनियम 2014 मॉडल निसान पेट्रोल प्लैटिनियम। गाड़ी जब मेरे पास आई है तो गाड़ी में चेक इंजन ऑन थी। कस्टमर बता रहा है कि जब ठंडी गाड़ी स्टार्ट करें तो ठीक है, जैसे ही गाड़ी थोड़ी सी गर्म होती है, टेम्परेचर 82-90 के राउंड अबाउट पहुँचता है तो गाड़ी में मिसिंग भी हल्की सी शुरू हो जाती है। और दूसरी जो इसकी प्रॉब्लम है कि ब्लैक स्मोक कार्बन आता है। गाड़ी को मैंने डायग्नोस कर दिया है और गाड़ी में क्या फॉल्ट निकला है वो सारी इन्फॉर्मेशन और कौन सी चीज़ इसकी रिप्लेस करनी है मैं सब आपके साथ शेयर करूँगा। दोस्तों से इल्तमास है कि बेशुमार दोस्त वीडियोस पे व्यूज़ भी आते हैं, देखते हैं वीडियो, लेकिन चैनल को लाइक नहीं करते हैं और ना ही शेयर और ना ही किसी ने सब्सक्राइब किया है। आपके लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करने से आपका कुछ नहीं जाएगा, बल्कि अगर मैं आपके लिए टाइम निकाल के अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करता हूं ताकि मेरी वीडियो देख के अगर किसी भाई के काम में आसानी हो जाए तो मुझे खुशी होगी। तो अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें तो आपका कोई नुकसान नहीं है, बल्कि मेरी हौसला अफजाई हो जाएगी। तो मैं ज़्यादा वीडियो लंबी नहीं करना चाहता हूं, मैं टॉपिक की तरफ आना चाहता हूं कि गाड़ी में प्रॉब्लम क्या है। गाड़ी में चेक इंजन जब भी ऑन हो, मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया कि सबसे पहले आपके पास स्कैनर होना चाहिए, एक अच्छा स्कैनर या इतना स्कैनर होना चाहिए कि जो फॉल्ट कोड जो है वो ट्रेस करे, फॉल्ट कोड रीड करे। फॉल्ट कोड रीड करे तो उसके बाद बंदा उसके आगे प्रोसेस करता है। तो गाड़ी को डायग्नोस किया मैंने और दोबारा आपके सामने करके दिखाता हूँ कि गाड़ी में क्या फॉल्ट है और क्या प्रॉब्लम थी, उसके बारे में मैं आपके साथ शेयर करता हूँ सारी इन्फॉर्मेशन। चेक इंजन में लाइट ऑन आने की दो वजह हैं, या तो ट्रांसमिशन में कोई मुश्किल है या इंजन के कोई रिलेटेड सेंसर किसी चीज़ में कोई प्रॉब्लम है। देख सकते हैं ट्रबल कोड में P0150 ये 3 टाइम्स और आगे एयर फ्यूल रेशियो 1 सेंसर 1 बैंक 2। गाड़ी है ये 8 सिलेंडर V8 इंजन है इसमें और इसमें 4 जो हैं इसके सेंसर आते हैं, ठीक है। हीटर और ऑक्सीजन सेंसर इसमें 4 आते हैं, 2 नीचे आते हैं और 2 ऊपर आते हैं। एयर फ्यूल रेशियो सेंसर बैंक 1 और एक बैंक सेंसर 2, बैंक 1 सेंसर 2, बैंक 2 सेंसर 1 और बैंक 2 सेंसर 2। उनकी लोकेशन भी मैं आपके साथ शेयर करता हूं और उनको रिप्लेस कैसे करना है वो भी मैं आपके साथ प्रोसेस शेयर करता हूं। गाड़ी में ये कोड मिला है और ये कोड अगर ऑक्सीजन सेंसर, ये मेरा कोई पहला एक्सपीरियंस नहीं है इस गाड़ी पे कि ऐसा प्रॉब्लम आया हो। बहुत बार ये जो सेम फॉल्ट आया है जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ और मैंने ये रिप्लेस किया है ऑक्सीजन सेंसर, तो गाड़ी का जो ब्लैक स्मोक है, कार्बन और गाड़ी की मिसिंग और फ्यूल माइलेज सही हुई है। तो मैंने इस पे ऑक्सीजन सेंसर पे कोई वीडियो नहीं बनाई थी, आज मैं जो वीडियो बना रहा हूँ ताकि आपके साथ ये इन्फॉर्मेशन शेयर करूं ताकि मेरी वीडियो से किसी भाई के पास ये प्रॉब्लम आए तो अगर उसके लिए आसानी हो जाए। ये गाड़ी है निसान पेट्रोल प्लैटिनियम 8 सिलेंडर और इस गाड़ी में 2 बैंक हैं, बैंक 1 और बैंक 2। जैसे ही आप गाड़ी के सामने खड़े होंगे तो आपके राइट हैंड पे इसका जो है बैंक 1 है। राइट हैंड पे गाड़ी के आप सामने खड़े होंगे तो आपके राइट हैंड पे इसका बैंक 1 है। बैंक 1 सेंसर 1, बैंक 1 और सेंसर 2 जो पीछे कैटालिटिक कन्वर्टर के बाद आता है और एक जो सेंसर 1 है कैटालिटिक कन्वर्टर के पहले आता है। उसके बाद ये है बैंक 2। आप गाड़ी के सामने खड़े होंगे तो आपका जो लेफ्ट हैंड है, आपका लेफ्ट हैंड जो आपका उल्टा हाथ है, उल्टे हाथ के आपके सामने जो इसका बैंक 2 है। बैंक 2 के नीचे सेंसर 1, बैंक 2 सेंसर 1 और कैटालिटिक के बाद बैंक 2 सेंसर 2। बहुत सारे भाई ऐसे हैं जो पाकिस्तान में काम करते हैं या इंडिया में, बांग्लादेश में
4 सिलेंडर गाड़ियों का काम करते हैं, 8 या 6 का वो काम नहीं करते हैं। जब को उनके पास 8 या 6 का फॉल्ट आता है तो उन्हें यही नहीं पता होता है कि बैंक 1 कौन सी साइड पे है और बैंक 2 कौन सी साइड पे है। लास्ट एक वीडियो मैंने कैम सेंसर पे बनाई थी, आपको पता है, निसान एक्सटेरा पे, तो वो भी मैंने आपके साथ इंफॉर्मेशन शेयर की थी कि बैंक 1 बैंक 2 की लोकेशन क्या है, ताकि आपके पास को फॉल्ट आए जो भाई बांग्लादेश, इंडिया, पाकिस्तान और कंट्रीज़ हैं जो मिडल ईस्ट यहाँ काम करते हैं, उनके पास अगर कोई गाड़ी आए V8 V6 तो उनको पता हो। उस पर मैंने मुख्तलिफ़ गाड़ियों की, फोर्ड के बारे में, टोयोटा लेक्सस के बारे में, निसान और इस तरह मुख्तलिफ़ गाड़ियों के बारे में मैंने इंफॉर्मेशन शेयर की थी। वो भी आप देख सकते हैं वीडियो में वो इंफॉर्मेशन मौजूद है। अभी मैं आपके साथ इसकी लोकेशन शेयर करता हूँ। ये है ऑक्सीजन सेंसर मैंने इसका खोल दिया है। एयर फ्यूल रेशियो सेंसर इसका मैंने खोल दिया है। ये देख सकते हैं, गाड़ी लिफ्ट अप भी नहीं की हुई है, गाड़ी बिल्कुल नीचे जो है ना अपने टायर पे, ये सिर्फ इसका टायर मोड़ा है और टायर के ये देख सकते हैं पीछे इसकी ऑक्सीजन सेंसर की लोकेशन है। बैंक 2 सेंसर 1 ये देख सकते हैं इसकी क्या हालत है। ये जब शॉर्ट होता है तो कार्बन की वजह से, ब्लैक स्मोक की वजह से आप देख सकते हैं सेंसर की क्या हालत है। नया सेंसर भी मैं लेके आया हूँ आपके साथ। इंफॉर्मेशन शेयर करने का मकसद ये है कि आपके पास कौन से टूल होने चाहिए और किस तरीके से अगर ऐसा फॉल्ट आए तो आप इसको खोल सकते हैं या रिप्लेस कर सकते हैं। तो ये देख सकते हैं, ये एक स्पेशल टूल है ऑक्सीजन सेंसर, ये खोलने के लिए। एयर फ्यूल रेशियो सेंसर, डिफरेंट नेम इसके आते हैं। जब लोकेशन आप चेक करेंगे मुख्तलिफ स्कैनर में मुख्तलिफ नाम आते हैं, एयर फ्यूल रेशियो, हीटर सेंसर, ऑक्सीजन सेंसर, इस तरह डिफरेंट नाम आते हैं इसके। तो ये निसान गाड़ी आपने देख लिया होगा, इसमें AF लिखा हुआ है, एयर फ्यूल रेशियो सेंसर, और ये इसका टूल है, ये इसका स्पेशल टूल है। ये लगाने के बाद आपके पास एक टूल होना चाहिए यूनिवर्सल, ये यूनिवर्सल होनी चाहिए, और एक एक्सटेंशन इस सेंसर में। अब ऐसे इसको लगा के यहाँ से इसको एंटर करके ये देख सकते हैं, ये इजीली इसमें फिक्स हो गया है, ये इजीली इसके अंदर फिक्स हो गया। इसके ऊपर आप अभी ये देख सकते हैं, इसके ऊपर आप जब यूनिवर्सल लगाएंगे इसके ऊपर यूनिवर्सल लगा के ये इस तरफ मुड़ जाएगा। यूनिवर्सल लगा के जब इसकी पोजीशन यहाँ और यहाँ इतनी स्पेस बन गई है टायर में अभी कि आप इजीली इसको कोई चीज़ खोले बगैर टोटली 5 मिनट में आप ये सेंसर चेंज कर सकते हैं। और गाड़ी का फॉल्ट, ये गाड़ी एक जगह नहीं 2-3 जगह से होके आई है, और जो पहले जो आदमी था उसने इसका जो सेंसर चेंज किया वो नीचे वाला सेंसर चेंज कर दिया है। प्रॉब्लम ऊपर वाले सेंसर में थी और नीचे कैटालिटिक के बाद जो सेंसर था वो इसका चेंज कर दिया, वो भी गाड़ी में पड़ा हुआ है। 2-3 जगह से होके ये कस्टमर फिर मेरे पास आया है। तो ये इन्फॉर्मेशन थी जो मैंने आपके साथ शेयर की है। मैंने फॉल्ट ट्रेस करने के बाद इंशाल्लाह मैं कोशिश किया करूँगा कि फॉल्ट ट्रेस करने के बाद आपके साथ तफसीली वीडियो बनाऊँ, ताकि नेक्स्ट आपके पास को फॉल्ट आए तो आप उसको आसानी से क्लियर कर सकें। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, वीडियो की समझ आई होगी। किसी वीडियो में भी कोई सवाल हो किसी भाई का, मेरा व्हाट्सएप नंबर भी सऊदी अरब के नंबर पे बना है, मैंने वो मैं आपको कमेंट में भी शेयर कर दूँगा। किसी भाई को कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए हो तो मैं उसके लिए 24 आवर व्हाट्सएप अवेलेबल है और मैं उसको रिप्लाई करूँगा। फ़ी अमान अल्लाह, एक नई अच्छी वीडियो में आपके साथ हाज़िर होंगे।